तो गाइस आज मैं आपको एक्सट्रीम 125 आर जो मेरी न्यू ली हुई है इसका आपको रॉ साउंड सुनाता हूँ। तो ये मैं आपको रॉ साउंड सुनाता हूँ। इसका पहले स्टार्ट करते हैं हम लोग यहाँ पर। अब इसका रॉ साउंड सुनाते हैं आपको। आइए रॉ साउंड सुनते हैं इसका, देखिए। तो जैसा कि आपने अभी भी साउंड सुना, कितना ही प्यारा साउंड है। अगर आपको इसका साउंड में कुछ और दिक्कत लगती है या फिर पसंद आए तो आप मेरे को कमेंट ज़रूर करके बताइएगा। धन्यवाद, मिलते हैं अगले ब्लॉग में।